ना रेंट करना
getting together, feeling this camaraderie, ye jo bhaichara aap mein. I want to start with this one very important or very famous quote. So dhyan dijiyega. They say great leaders communication to be able to tell the world how it can be. And we have one such leader here, ladies and gentlemen, with us. And I want all of you to join me in giving him a thunderous applause and a very warm welcome. So I hope you're going to do that with me. Are you guys ready? Yeah? Come on, give me some more energy. Are you guys ready? All right, so अपनी अपनी सीटों पर जहां भी आप हैं प्लीज खड़े हो जाएं फॉर द नेशनल एंथम. I think दूसरे देश आकर अपने देश का गाना सुनना, नेशनल एंथम सुनना और उसे पुकार देना इस तरह, I think it's a real feeling the same. I'd like all of you to please get settled and Mr. Parmar, may I request you to please sit down for a few minutes and I'm going to invite you back again. Can we have one more time? A big round of applause for Mr. Parmar here. और आपको बस थोड़ा सा डांस करना है मेरे साथ, ठीक है? और हमारे Nacho, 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 n
7.01, 7.05, 7.10
जो इन्वेस्टमेंट्स है रिसेंट है उस पे ही कन्वर्ट किया है. अगर हम कस्टमर को 5.85, 5.9, 6.32 परसेंट आईआर देते हैं तो हम कैसे दे पाएंगे अगर थोड़ा भी इंटरेस्ट रेट गिरेगा. इट इज एविडेंट दैट वी माइट हैव टू चेंज द गुड न्यूज दैट दिस इज द बेस्ट नया पैसा या पुराना पैसा. और पीपल हु डोंट अंडरस्टैंड हिंदी सो मच, व्हेन यू गो एंड सेल टू अ कस्टमर a 2 lakh, 2.5 lakh, 3 lakh, 5 lakh policy, what do 5 lakh rupay ka ek premium mante hain, to customer ki soch kya hoti hai? Aur aap usse kya bolte hain? Price to burn ho jata hai, aur unke bahut bade bade checks aayenge, taaki is jo accession lega, usme thodi uski jhanki zarur hai. So, I go and ask, not new money, I go and ask old money. ओल्ड मनी मीन्स हमारे सबके इर्द गिर्द जो हमारे कस्टमर्स हैं उसमें 40 से 50 लाख सबके पास पड़े हुए हैं, या तो पीपीएफ में, म्यूचुअल फंड्स में, एफडीज में और कई सारे इंस्ट्रूमेंट में उसके पास 40 50 लाख पड़े हुए हैं. बराबर कुछ ना कुछ तो पड़ा हुआ है 40 50 लाख. कोई बोलोगे तो मुझे समझ आएगा. लेवल के बाद टैक्स है, इसके बाद भी लेवल के बाद टैक्स है, या तो एलटीसीजी लगता है या इनकम टैक्स स्ट्रेट लगता है कुछ ना कुछ उसमें, या गेन्स म्यूचुअल फंड में मिलके 7.5 to 8, लेट्स कंसीडर 8 इजी रहेगा. तो ब्याज कितना आता होगा 50 लाख रुपए पे. तो मैं जब आपकी मौका और लाइफ इंश्योरेंस पे एग्जेम्प्ट जो है वो जब मैं सिखाता हूँ तो मैं कुछ नया पैसा नहीं मांगता. मेरी टोटल अगर 100 पॉलिसी की है, मैं और आशीष करीब
सात साल पहले कंपनी को ज्वाइन किए थे और हमारा पार फंड बहुत है. सो देयर इज अ एमबीआरटी विद मिनिमम 20 लाख्स ऑफ डब्ल्यूआरपी विद एनएसएनएस प्लस एंड माइलस्टोन ऑफ एनी पे. देयर इज अ बाइक that the agency and the CDA channel will give to their agents. Can you have a round of applause? And I wish that many of these agents, and likha hai yaar, police sutra mein likha hai, Rajiv Bilorian likha hai, ki any pay, milestone any pay allowed hai. Commission thoda kam hoga, but aapko aapka MD aur 830 hai. Especially from Puneet Suri and Rajiv Bhadauria, please sell this and win these bikes. Lastly, can I show the AV of next year destination? And abhi aisa lagta hai, main promise nahi kar raha hu, jitne log hamare saath Singapore, Australia aane wale hain, hum at a very high guarantee, very high promise that hum April mein ye complete karenge. Bajao taali iske liye. We will be going around midweek. Alok, can I see this? Alok, Jai, Rana, can we see this? Ki hum 14 tarikh ke aaju baaju jayenge April mein. Out to our dreams. So are you guys ready? Do join me in welcoming
big, big audience today. And let me begin by thanking you and acknowledging all the hard work that you've done to be here. Aap sabne mehnat kari, aap sabne mashaqqat kari, aap sabne qualify kiya, aap sabne din raat mehnat kari aur us wajah se aap yahan hain. To us mehnat ke jazbe ke liye, us talent orientation ke liye, us outlook orientation ke liye, ek baar zorkar taaliyan aap sab ke liye. You know, मुझे मालूम है कितनी मेहनत करते हैं, मुझे मालूम है कितने कस्टमर मना करते हैं, मुझे मालूम है कितनी बार करना पड़ता है, मुझे मालूम है कितने से बार आते हैं, ये सब के बावजूद आप क्वालिफाई करते हैं उस जज्बे को सलाम। मैंने सुना इस बार बैंगलोर की फ्लाइट कैंसिल हो गई। कितने लोग बैंगलोर वाले हैं? अच्छा, कितने लोग कैंसिल फ्लाइट वाले हैं? बैंगलोर वाले हो सकते हैं। ऑलराइट, ओके। ऐसा मैं आप सबको बता दूं, मेरी फ्लाइट भी कैंसिल हो गई। मैं बॉम्बे से आ रहा हूँ। आप पता नहीं क्या हुआ था उसमें, ओवर बुकिंग थी, टिकट नहीं थी या क्या था, बट नेट मैं बॉम्बे से बैंगलोर आने की बजाय और हैदराबाद से मैं पकड़ा हुआ आज सुबह। सो तो मुझसे पूछा गया ऑफिस में कि ऐसा है वो टिकट तो है नहीं, जो थी वो कैंसिल हो गई गलती से, या नई टिकट है नहीं, तो आप क्या करना चाहते हैं? क्या आप इस समारोह को बंद करेंगे? आप मत चाहिए। मैंने कहा सवाल ही नहीं होगा, मैं दुबई हो गया चला जाऊँगा, लेकिन जाऊँगा होम ऑफिस में बैठने वालों को यह समझना है और समझना पड़ेगा कि मेहनत क्या होगी। तो हम वहां बैठ करके जो काम बताते हैं 24 डिग्री सेंटीग्रेड में, आप लोग 48 डिग्री सेंटीग्रेड में उसको एग्जीक्यूट करते हैं। इसलिए आपसे मुझे तो मैं जरूर हूं, मुझे अमेरिका होकर आना पड़े, दुबई होकर आना पड़े, हैदराबाद होकर आना पड़े। एज यूजुअल मेरे पास कुछ स्लाइड्स हैं, कुछ इंफॉर्मेशन है, कुछ बातें हैं आप लोगों से करने के लिए। एंड मुझे मालूम है कि यू नो चैंप एयरक्राफ्ट का इंतजार कर रही है बाहर, तो आपके और चैंप एयर के दरमियान में कितना आप लोग हुए हैं जिनसे अपनी स्लाइड्स और प्रेजेंटेशन आपके सामने पेश करवा। लेट्स गो। तो आज मेरे पास खाली दो सेक्शन है। मुझे बताया गया टाइम कम है, आप लोग सबको वॉकिंग स्ट्रीट जाना है, इसलिए नॉर्मली चार सेक्शन होते हैं, आज कोई सेक्शन है, ताकि मतलब पहले चैन के और उसके बाद वॉकिंग स्ट्रीट आपके प्लान्स में खलल ना पड़े। दैट्स ऑल। ऑलराइट, की हाइलाइट्स बहुत चेंजिंग होती है हमारी कंपनी में, मैं खाली अपडेट करता हूँ। सो की हाइलाइट्स हमारी कंपनी में सेम रहते हैं, हर कंपनी में इंश्योरेंस कंपनी में हाइलाइट वही होती है। हमने कितनी वैल्यू बनाई, कस्टमर क्वालिटी का क्या हुआ, बिजनेस कैसे जा रहा है, क्लेम्स का क्या हो रहा है, किस तरह से क्लेम रेशो अपने बेहतर बना रहे, यही चार पाँच चीज़ें हर कंपनी में बात होती है। तो मेरी स्लाइड तब्दील नहीं होती, उसमें खाली पिछले साल का या पिछले क्वार्टर का अपडेट रह गया है, और वो अपडेट बराबर अग्रसर। देयर इज नो चेंज इन आवर डेस्टिनेशन, देयर इज नो फॉल बैक ऑन एनीथिंग, वी कंटिन्यू टू डू वेल ऑन ऑल ऑफ दिस। सो आई शो यू द डेटा। ये हमारी सबसे जरूरी स्लाइड है, इस स्लाइड का नाम है एम्बेडेड वैल्यू। एम्बेडेड वैल्यू मेरे अप्रेजल के लिए काम आ गई। एक बार और क्लिक करें, नहीं पीछे जाओ, इस स्लाइड का नाम है एम्बेडेड वैल्यू। एम्बेडेड वैल्यू की वैल्यू कितनी बढ़ाई, तो जैसा आप इस स्लाइड में देख रहे हैं हमारी कंपनी 20 साल पुरानी है। पहले
फिर पिछले 6 सालों बहुत सारी वैल्यू 3000 करोड़ की वैल्यू बनी। इस वक्त हमारी टोटल एम्बेडेड वैल्यू 6300 करोड़ है। आज से 6 साल पहले महज 2600 करोड़ थी। आप सबने मेहनत करी, आप सबने अच्छा काम किया। कई लोग आप में से कितने लोगों ने NS+ से जाना, बहुत लोगों ये कस्टमर के लिए भी अच्छे थे, हमारी वैल्यू जनरेशन के लिए भी अच्छे थे। तो मैं अपना काफी वक्त नए प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग में लगाता हूँ, कस्टमर की आवाज़ सुनने में, मार्केट की कंपटीशन का डेटा देखने में, एक किसके प्रोडक्ट्स किस तरह से काम कर रहे हैं, वो एक कारण। सबसे बड़ा कारण आपकी मेहनत, दूसरा कारण नए प्रोडक्ट। तो इस वजह से हमारी कंपनी की वैल्यू हर साल बढ़ती है, जो ग्राफ के साथ बने हुए हैं। तो ये पिछले 7 सालों का ब्यौरा है, दिस इज द स्टेटस ऑफ द कंपनी इन द लास्ट 7। जो बैंक इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनके पास कस्टमर के मैंडेट्स हैं, बैंक अकाउंट्स हैं, उसको डेबिट कर सकते हैं। उनकी परसिस्टेंसी हर साल एजेंसी टाइप की कंपनी से बेहतर आती गई है। तो पिछले 7 सालों में उन कंपनीज की एवरेज परसिस्टेंसी 77% से फॉर क्रिटिकल इलनेसेस। आने वाले समय में हमारा ऐसा मानना है कि हेल्थ और लाइफ इंश्योरेंस एक साथ बिकेगा। ज़्यादा कस्टमर अवेयरनेस अराउंड हेल्थ प्रोडक्ट्स इज ऑफ अ हायर ऑर्डर। हम जो रिसर्च करते हैं, कस्टमर से बात करते हैं, द रिस्पॉन्स ऑफ कस्टमर्स टू हेल्थ इज बिकमिंग बेटर। ऐसा हमें लगता है कि कोविड के बाद हेल्थ में बहुत खर्चा हो सकता है अगर कुछ हुआ तो, ऐसा करके कस्टमर की धारणा है। इस वजह से हेल्थ प्रोडक्ट्स में ज़्यादा बढ़ोतरी आ रही है। मुझे नहीं लगता कस्टमर को लगता है कोविड होगा तो जान जा सकती है, तो उस तरफ बहुत तवज्जो नहीं है, लेकिन हेल्थ में खर्चा होगा इस तरफ बहुत तवज्जो है। इसलिए हम हेल्थ प्रोडक्ट बना करके लाए। हेल्थ विद NB इज पॉसिबल, हेल्थ विद NS+ इज पॉसिबल, आई कैन बिल्ड अ प्रोडक्ट लाइक दैट। ओके, कंटिन्यूइंग ऑन द डिड यू नो सीरीज। So we are launching something called, okay, very good. So we are building something, this is the total amount of incentives that has been paid by the company. Sawal mera ye hai, aapne kitna kamaya? We paid a lot. So, I just got a little bit. उसमें टेक्नोलॉजी चेंज तो हम कर लेंगे, लेकिन थिंकिंग चेंज
आपको करना पड़ेगा. How will we operate in a digital environment? What I'm asking our people to build is that change process, that what will it take for you to work differently, leveraging that digital opportunity. And I'm quite sure those who will change will see a very significant difference in their lives. But those who continue with the manual ways may not be able to take advantage. So you have to change that pace, so that you can take advantage of the rate at which India is changing. India is changing at a very high rate. I believe that my language is a little weak, but I can speak two languages. That's the advantage. I have to get there. Bhasha kaun si use karte hain? Ye zaruri nahi. Lekin kya aap sahi message pahuncha sakte hain? Ye bahut zaruri hai. So thank you so much, sir. I hope that the
gentlemen, now we've come to the point where we've gathered here for a very special reason, right? It's called Thailand Training Convention, and we're yet to get into our training. So here I want to quote Benjamin Franklin. He said, "Tell me, and I may remember. Teach me, and I will learn. But involve me, and it will be with me forever." So which is why, here we have with us our Head of Sales Training, Mr. Rakesh Mandari. I'd like all of you to please put your hands together and welcome him on stage. Can we do that? Yes? This is a special part, and I hear there's some surprise also in it. A very warm welcome to you, Mr. Mandari. How are we doing? Extraordinary, because Ashish Kayar ko hi dhanati hai. Shurma nahi vichlit hote, kshan ek nahi dhiraj hote. Aap jaise shurma, shurma nahi vichlit hote, kshan ek nahi dhiraj hote. Vigno mein raah banate hain, kaanton mein raah banate hain, vigno ko gale lagate hain. So thank you so much. Hum sab ek dusre ke liye zordaar taaliyan bajaye fir se. Aap sare vigno ko, sare kaanton ko paar karke yahan par aaye hain. And once again, I would like to congratulate you. Congratulations and welcome. Can I have the presentation? Yeah.
जो लेकर चला
कि चाय में बहुत सारी बातें निकल कर आ रही है, वो मना नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम पूरा एरिया से आते हैं, तो किसी भी गांव के प्रतिष्ठित व्यक्ति जो उनके गांव के लोग उन्हें मानते हैं तो उनसे उनका पॉलिसी तो लेते ही लेते हैं, और वहीं से निकले से ज्यादा लगते हैं कि सर आप इस गाँव से हमें गया है, तो वो खुश करते हैं। बहुत बढ़िया है, आपने मुझे बताया कि आप ब्रांड का एक सुपर अच्छा स्पीच कर देती हो।
सर पॉलिसी लेने से पहले अपने अंदर कॉन्फिडेंस ना हो तो एनएस जब नहीं आया तो मेरा बेटा सर किस से एनएस था उससे ऊपर बेस्ट थी ओके लेकिन जब एनएस आया उसका रिटर्निंग करने समझ में आ गया तो ये समझ में आ गया कि अब ये तो टूट गया और अपने अंदर कॉन्फिडेंस बन गया तो आप कस्टमर को बताइए ले गए कस्टमर पैसा उसके पास तो है वो हम लोग निकालने का चाहता है वो मेरे पास है वो आप निकाल लीजिए अपने अंदर कॉन्फिडेंस बनाइए उसे बात कीजिए वो आप करेंगे रिटर्न भी ज्यादा बन रहा है तो करेंगे ही करेंगे बहुत बढ़िया insurance industry for a long term for a secure and safety. How has the new
understand and rebirth in this just way. Deferment of taxation is always best way to save taxes. Long-term savings with investment of life insurance industry will always help to nullify the taxation. Always remember the settlement option, which is only available with life insurance. So what is the toolbox that you use in order to process? NWEA and employer has been behind tremendous success of my team till now. I remember my team members collecting and incremental premiums from 5 lakh to shooting it up to 35 lakh, 1 crore by just adding NWEA. Adding NWEA doesn't cost anything. But remember, it will always, always increase your ticket size. It's very simply said. Jo bhi se kare kya. बोधि धर्मा जो है जब बड़े हुए तो वो राजा नहीं बनना चाहते थे, he became a monk. वो एक बुद्धिस्ट मॉन्क बन गए और पूरी दुनिया की वो यात्रा पे निकले और वो चलते चलते चाइना पहुंचे शाओलिन मॉनेस्ट्री के पास. आपने काफी सारी मूवीज में शाओलिन टेंपल का नाम सुना होगा. ये उसके बाहर गए लेकिन अंदर जो साधु थे, अंदर जो मॉन्क थे, उन्होंने उनको अंदर अलाउ नहीं किया. 9 years तक, 9 साल तक वो वहीं पे बैठे रहे, इंतजार करते रहे, कोशिश करते रहे कि उनको अंदर एंट्री मिले और फाइनली 9 साल के उनके परसिवरेंस के बाद, रेजिलियंस के बाद उनको मॉनेस्ट्री में उन्होंने एंट्री मिली, उनको एंट्री मिली. जब उनको एंट्री मिली तो उन्होंने देखा कि अंदर जितने भी मॉन्क्स थे, साधु थे, स्टूडेंट थे, वो काफ़ी वीक, कमजोर और फ्रेल थे. ये बात करीब 1600 साल पहले की है. तो जो दक्षिण भारत से बोधि धर्मा चले थे चाइना और बाद में जापान, उन्होंने मार्शल आर्ट को वहां पे इंट्रोड्यूस किया और उन सबको मार्शल आर्ट सिखाया. उसको हम काफी सारी मूवीज में देखते हैं, उस मार्शल आर्ट को जो बोधि धर्मा ने चाइना और जापान को दिया. उनकी जो एक कहानी है बोधि धर्मा की, यह हार्डवर्क, उनके क्लियर गोल, इनर स्ट्रेंथ, रेजिलियंस, फोकस, सेल्फ डिफेंस, परसिवरेंस, कॉन्फिडेंस की. बोधि धर्मा ने जो एक रेड शॉल ओढ़ा हुआ था, ये डॉल जो बताती है, दारुमा डॉल, बोधि धर्मा ही वर्ड आगे जाके बन गया दारुमा इन जापान. और ये दारुमा डॉल ये बताती है कि आपको अपने गोल के QR कोड स्कैन करें, वहां पर आप ये साल का जो आपका गोल है, चाहे वो MDRT है, चाहे वो COT है, चाहे वो आपका TOT है, चाहे आपको 5 लाख कमाना है, 10 लाख कमाना है, 20 लाख कमाना है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशन. कोई और भी पीछे से शेयर करना चाहेंगे? मुझे लग रहा है काफी लोगों ने लिखना शुरू किया है कार्ड पे, जिन्होंने अपना गोल लिखा है कार्ड पे. मैं इसलिए लिखवा रहा हूं कि ये कार्ड आपको अपने पॉकेट में रखना है, साथ में ले जाना है, कोई यहां छोड़ के नहीं जाएगा. और जब साल आपका पूरा होता है, गोल आपका जब पूरा होता है, जो दूसरी आंख है, राइट हैंड साइड वाली आंख है, उसको भी आप उसको भरे हैं, कोई एक जगह पर जाके वंस यू कंप्लीट योर गोल, ये कार्ड आपको वहां पे जला देना है, जैसा कि ये लोग यहां पे करते हैं. राइट, सो जिन्होंने QR कोड स्कैन करके अपने मोबाइल में ले लिया, ऑल ऑफ यू हैव रिटन योर गोल्स डाउन, बिकॉज़ व्हेन इट्स डन ऑन द पेपर इट्स मोर कॉन्क्रीट एंड इट्स बेटर टू रिमेंबर. आई नो ऑल ऑफ यू आर हंग्री एंड थर्स्टी, बट हियर इज अ स्मॉल रिक्वेस्ट. If you've already taken your food and your beverage, you can bring them to the table and come get seated. Because now we have a very special performance once again presenting to you our dance troupe. They're coming with Samba the Brazil. It's a cabaret performance, very international.
पीता हूँ, चीज बिल्कुल खराब पीता हूँ। लोग दो चार घूंट पीते हैं, मैं तो बस बेहिसाब।